ना सी बोल जी और बैठ गया मस्जिद नाल कहंदा मस्जिद नाल में 5 दूर करा 3 च मैं कह रहा नाम छोड़ने दी प्लेटां लाई दी बड़ा तो विराट लाना या तो दम रख दे बोर्ड बंद कर दस्ते जदों यार मठा करना ना फिर क्या रेस देनी ना मठा कर दे बंद कर दे फिर दबी जानी दी मंड दे फुल रेस जेडी मंडनी है ना कई सारी गारंटी दे मैं किदा साल भी बहुत साफ नहीं हो बोर्ड पाड़ी गई सब जा फजूल पै गया भला बाला आ गया कहंदा कारीगर बैठ दे नंबर में बैठ दिया कारीगर पहुंचा 4 बजे फिर दूर मेरी नजर है ना पता नहीं मरी सब्जी कोली पे आज ये तो लोरट बाद अभी तो पेपर तंग हो ओ बिया जोड़ पेपर तंग हो बेटा इधर जोड़ सीधा दी के रो पेपर उड़ा यहां पे पुनर सी ये दी के उड़ा हां हां तरह मामा ये तो ज्यादा बाजी ना है आज और बात नहीं ना उस किलोमीटर में छेड़ दो हटाइए हां बच्चे पिया था को 3 फुट दूर ते चलाइए बस उधर वापस हो जाएगा अच्छा 6000 अच्छा काटू काट पीस 3 फुट तक हां ये लग जाना सारे फुट सब्र हो जा सब ये बस थोड़ा ज्यादा लग गया इसमें हां जोड़ भी लगना है ना हां थोड़ा ज्यादा पका कर ना लगा नंद के 3 इंच ज्यादा लग यार जितना खड़ा है ना इतना ये देखना बस ठीक है जोड़ लग वने इसमें कहीं तो क्या डर लगता है नहीं लगा आउट हो गया मेरा आवाज जाएगा दुकान जाना यार काम है फारक नहीं काट और लग मेरे पीछे बैठ जाओ किधर भी बैठना है बैठ जाओ टूट गया करनी इधर तो नहीं चोरी के साथ आएगा बस ठीक है भाई तेरा में चाबी पई है ਵਿੱਚ तेरा भी औखी हो रेंज फाड़ लो ग्लास दे दो रेंज पता चलना को नहीं ये तुम्हारा इतना देर स्टार्ट करो शाम में और सब आ गए चेक किया गिराड़ी सकते हैं सामान कितने बोझे के इसके गिराड़ी सारी अभी यही ठीक है यार वो सारी बकरी ठोकी इन्होंने शाह ने हाले 5 लीटर में धक्का डाले 4 लीटर 5 कैन ठोक दी जान दे हां तो 500 रुपए बात कर जान दे बड़ा मजदूर 12000 ये पीछे डालो डीजल धोना सारा कुछ ना करना 1000 में ठीक है चल छोड़ किसका जी और सेटिंग चलो 10 बार क्या भरोसे वाला काम ना हो 10 बार थले ये हां थले का किसी स्टार्ट ही किया ना चलो यार छोड़ दे आपको ये पता भी नहीं पूरा खेल हाथ बांध के खाना तो फाड़ा है ऊपर खड़े हो जाओ मिट्टी डालो भाई इसमें भी छोड़ दो काम नहीं अच्छा है वाड़ी छवाड़ी तुम्हारे को कौन ही मेरा ख्याल है तुम्हारी ले आओ देखो हम सा तुम भी पकड़ो उधर गट्टी पकड़ नाट लावना पै गई अंदर रुक जा हट मार के फिर चले करना नहीं ਹੁੰਦਾ हां हाजी ਵੱਡੇ ਥੋੜੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਰਹੇ ਬਹੁਤ ठंडा लगा दे वेले बैठ टूटा नहीं कक्का से हां नहीं प्रेस दबा दे फिर खपल का कई मिट्टी डाल लो फिर सही हो जाएगा चलो दिन बताई भेड़ गया तो शुरू ठीक है खाने वास्ते बात आ भाई यार खत्म हो गया ना बस और भी डाल दो
देखो मुंह बनवाया मुंह बन के उत्ते रख दो या मिस्त्री की कान करा दो या रियाज की कान करा दो रियाज की कान तो रखो मिस्त्री की कान ना रखे रखे सही रखें सही नहीं चीज सीधा रखते हैं ना इसी तरह बन जाएगा अच्छा है डोरी ले लो डोरी काम कर डालो खोल दो ये मिट्टी सॉरी सलारी सामान खाओ लो दब करो ऐसे चार दाने सही सही खाने सही जोर के साथ पेड़ा लगाओ ये क्या करता है ये हो गया उल्टा स्टार्ट हो गए भाईजान पानी भी पा लो पानी थोड़ा पानी थोड़ा अच्छा फ्री सी देगा पानी तो जबरदस्त चास हैगी बिल्कुल हैगी।